इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉमेडी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट। कितना सारा है यहाँ देख सकते हैं आप। इस यहाँ से डाउनलोड करके आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। तो आपको सुनाकर दिखलाते हैं दो चार। How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? You can be prosecuted for that. No GCS. तो कितने सारे कॉमेडी वीडियो के लिए इफेक्ट है आप सुन चुके हैं। अब आपको इसको डाउनलोड करने के लिए आपको किसी एक पे क्लिक करना है। क्लिक करके आप यहाँ देख सकते हैं प्ले और डाउनलोड। तो आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है और डाउनलोड हो जाएगा। अब इस ऐप को कहाँ से डाउनलोड करना है, आपको प्ले स्टोर पे जाके आपको निंजा कॉमेडी साउंड सर्च करना है और डाउनलोड कर लेना है। प्ले स्टोर पे आना है। अब आपको सर्च करना है निंजा साउंड इफेक्ट। सर्च करके आपको यहाँ 4 नंबर पे दिख रहा होगा, इस वाले पे क्लिक करना है और इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएंगे कॉमेडी वीडियो के लिए, और सॉन्ग भी मिल जाएंगे और बहुत सारे इफ़ेक्ट तो मिलवे करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।